24/7 इंडिया, सच दिखाने की हिम्मत। नमस्कार, मैं निहारिका सिंह नागर। आप देख रहे हैं न्यूज 24/7 इंडिया। आइए रुक करते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरों पर। बगदरी स्कूल में रोने की आवाज आ रही है। बच्चों सहित शिक्षकों का कहना है भूत रोता है। जुन्नार देव हनोतिया संकुल के बगदरी स्कूल का भूतिया डेरा आज के आधुनिक युग में स्कूल बना भूतों का डेरा। हनोतिया संकुल के अंतर्गत शासकीय मिडिल स्कूल बगदरी में भूतिया हालात बताए गए, जिसमें शिक्षक, बच्चे सहित आसपास के ग्रामीणों ने भी जानकारी देते हुए बताया कि यहाँ पर 15 अगस्त के बाद से ही यहाँ स्कूल में किसी के रोने की आवाज आती है, जिससे क्षेत्र में सनसनी मच गई है, जिससे बच्चे भी स्कूल जाने में डर रहे हैं। यथासंभव यह वहम हो पर इस तरह की घटना की जानकारी स्कूल एवं ग्रामीणों के द्वारा दी गई है। दमुआ से रामराव झरबडे की रिपोर्ट। सुने हैं। क्या नाम है आपका? कलीराम टेकाम। इसी गांव के निवासी हो? इसी गांव का निवासी हूँ मैं। अच्छा। जैसे कि यहाँ पर कुछ घटनाएं घट रही, ऐसा बच्चों का और स्कूल के शिक्षक शिक्षिकाओं का कहना है। अभी तो घटना घटी नहीं है, लेकिन रो रहा है। कौन रो रहा है? पता नहीं भूत है या कुछ है, मगर आत्मा है, वो रो रहा है। मगर अभी परेशान तो नहीं कर रहा है, लेकिन बच्चे लोग, ज़्यादा बच्चे इसलिए नहीं डर पाते हैं, लेकिन मैडम लोग डरते हैं। तो आवाज़ कहाँ से आती? कमरे के अंदर से आती है, स्कूल के अंदर से। बस ताला बंद हुआ वो रोना शुरू कर देते हैं। किस टाइप से आवाज़ आती? रोने की? हाँ, कुलती है, बच्चे को समझाती है, ऐसी रोती है और अपने बच्चे को गोदी में समझाते हैं, ऐसे गुनगुनाती है। अच्छा, ऐसा कब से हो रहा है? ये 15 गज करीब से हो रहा है। 15 गज दिन से 15 गज क्या प्रतिदिन हो रहा है? रोज आवाज आती है? हाँ, रोज आवाज़ आती, शाम सवेरे। आप लोग ने, कितने लोग ने सुने हो? ये पूरे बच्चे लोग ने सुने, स्कूल की मैडम लोग सुने, सरपंच सचिव सारे लोग सुने। नहीं, आप लोग में बड़े लोगों ने भी सुने क्या इनको? नहीं, हम तो रोज ही सुनते हैं। अभी तुमको, अभी बच्चों को अपन बाहर कर देंगे, अभी ताला बंद करेंगे, अभी तुम लोग भी सुन लेना। ऐसा है। तो उसके लिए मैंने भगत को पूछा, तो उनने उसके लिए खर्चा बताया। तो खर्चा फिर मैडम से मैंने 1000 रुपये मांगा कल, और उसके लिए सामग्री लाया। तो अभी भगत की तबीयत खराब है, तो आज कल में करेंगे करके उसके लिए सामग्री लाया हूँ। सामान लिखा हुआ है वो, तो सामान लाया तो निकालेंगे तो पता चलेगा कि वो निकलती या नहीं निकलती। नहीं, तो ये आप अभी तक आवाज़ भर आ रही, कोई ऐसी घटना तो नहीं घटी? अभी तो कुछ घटना नहीं घटी, लेकिन हो सकता है चेतावनी दे रहे हैं। ठीक, है ना, कुछ भी हो सकता है ना। कोई चिढ़ जाएगा बच्चे, या आप पूजा पाठ करके संतुष्ट होना चाह रहे हो? हाँ, संतुष्ट करना चाहते हैं उसको। यदि नहीं होगा तो फिर हम भी क्या कर लेंगे, अपन भगवान की चुनरी बाल तो है नहीं, है ना। ठीक, इसीलिए ठीक है। नाम है आपका? मोनिका मस्करा। स्कूल का नाम? शासकीय हाई स्कूल बगदरी। क्या हो रहा है मैम? स्कूल में से आवाज़ें वगैरह आ रही, बोले सत्य बात है? सर, बच्चों ने सुना है, मैंने तो नहीं सुना, और बाकी टीचरों ने सुना है, मैंने नहीं सुना ये आवाज़। अच्छा। आवाज़ आती है कोई लेडीज़ की रोने की। अच्छा। मैंने नहीं सुना ये। तो क्लासेस लगती रहती दिन में, तब नहीं आती आवाज़? सर, कब आती है आवाज़? नहीं, जब स्कूल बंद रहता है तब आती है। सर, आपने सुनी आवाज़? जी हाँ। क्या नाम है आपका? घनश्याम एडवेंसी। अच्छा, आप क्या अतिथि हो यहाँ? जी सर, अतिथि। अच्छा, तो ये क्या रहता है सर, ये आवाज़ वगैरह आती है, कब आती? हाँ सर, ये बच्चे जैसे स्कूल खुलने के पहले और स्कूल बंद होने के बाद आती है। जस्ट स्कूल बंद हुआ है, 5-10 मिनट बाद आवाज़ आना चालू हो जाती है। आपने भी सुने? हाँ। अच्छा, तो बच्चों में भय का माहौल इससे? बच्चे से भय का माहौल बहुत ज़्यादा चल रहा है, पर हमारे बच्चे इतने अच्छे कि मतलब डर नहीं रहे हैं। पर टीचर डर रहे हैं? रोज स्कूल आ रहे हैं और हम भी नहीं डर रहे हैं। अच्छा, चलिए ठीक है। और कहाँ है प्रिंसिपल मैडम, कहाँ है आपकी? प्रिंसिपल मैडम अभी कुछ बिल जमा करने गई है। ठीक।